ये दोनों डॉक्टर मरीज को बचाने का काम नहीं बल्कि निपटाने का काम करते हैं। अनजानी नगरी में सब अनजाने लगते हैं। किस गलत आदमी के हाथ में डॉक्टर की डिग्री लग गई। अभी एक बार पेशेंट को तो देख लो। और पहले ये बताओ हॉस्पिटल में हो या पागलखाने में, क्योंकि मरीजों से ज्यादा तो तुम पगला रहे हो। पीछे वाला भी शरीफ नहीं है भाई, ये सब कुछ उसी ने शुरू किया है। 3 बाण के धारी तीनों बाण चलाओ ना। पेशेंट तो निपट चुका है, अब ये 3 बार अपने पीछे वाले को ठोक दो। डॉक्टर ही ऐसे हैं और बोलते हैं कि हमने बहुत कोशिश की बचाने की। तुम्हारा क्या ख्याल है कमेंट में जरूर बताना और सब्सक्राइब।